कॉलेज की पर्पस बिल्ड जो बिल्डिंग है उस पर प्रैक्टिकल काम का आगाज़ हो चुका है। ये जो है ना एक से 34 कनाल ज़मीन पे ये बनेगा और इसका जो एस्टीमेट था जो दैट वाज ऑलमोस्ट 2.6 बिलियन रुपीज़। तो उसमें से कुछ 60 मिलियन हमें लास्ट ईयर मिले थे और अभी एक्सपेक्टेड है 100 मिलियन और आने वाले हैं। तो इसके लिए हमने आज CNW वाले और जो कॉन्ट्रैक्टर हैं जिनको ये पहले से अवार्ड हो चुका है उन्होंने आज काम शुरू किया है और आमतौर पे इसका जो कंप्लीशन टाइम है वो 30 महीने है। तो हम उम्मीद करते हैं अगर फंड का इशू ना हुआ तो इंशाल्लाह ठेकेदार और CNW ने मुझे SPD मुझे कमिटमेंट दी हुई है कि दे विल कंप्लीट द टास्क विद इन द स्टिपुलेटेड टाइम। इसमें एक एकेडमिक ब्लॉक है, बहुत बड़ी फैकल्टी ब्लॉक है, हॉस्टल्स हैं, फैकल्टी रेजिडेंसेस हैं और स्टोर्स और जो ऑडिटोरियम, ये सारी चीज़ें हैं जो मतलब जो सबसे मॉडर्न बिल्डिंग जो मेडिकल कॉलेज का होता है उसमें सारी चीज़ें हमने डाली हुई हैं और काम तो सारों पे स्टार्ट होगा। लेकिन हमने उनको कहा है कि चूँकि हॉस्टल्स हमारे लिए बहुत बड़ा इशू है, हमारे बच्चे बाहर जो है ना मजबूरन हमने उनके लिए हॉस्टल लिए हुए हैं, तो हॉस्टल पे हमने ठेकेदार को हिदायत की हुई है और CNW वालों को कि उस पर काम जल्दी शुरू करें और उसको पहले कंप्लीट कर दें। हमारे इंजीनियर हैं और हमारे फाइनेंस वाले हैं, सारे दे आर इन्वॉल्व इन इट। निगरानी भी हमारी होगी। वी विल कीप अ गुड चेक फॉर इट इंशाल्लाह।